Hindustan Manufacturing Limited gave a notice of its intention to redeem its 6% debentures amounting to ₹4 lakh of ₹100 each at 102 and offered the debenture holders the following three options to apply the redemption money to subscribe for. Now see, we have a Hindustan Manufacturing Limited company. Now, उन्होंने क्या किया है? They have an intention to redeem the debentures. Now, what is the total amount of the debentures? Total amount of the debentures are of 4 lakh. ठीक है? अब ये 4 lakh के जो debentures है, वो कितने में offer हो रहे हैं debenture holders को? 102. मतलब 2 rupees का what has been added over here? Premium has been added over here. Now, they are giving the debenture holders the offers to apply for the redemption. अब देखो क्या क्या offers दे रहे कि हम उनको कैसे redeem कर सकते हैं. The very first one is the 5% cumulative preference shares of ₹20 each at 22.50 per share. अब क्या बोल रहे हैं? First option ये है कि अगर आपको चाहिए तो आप cumulative preference shares लो and this cumulative preference share again it will be given at a premium. See, original face value is ₹20. And the premium is 22. And the amount after the premium is 22.50. तो इसमें कितना amount का premium is included per share 2.50. ठीक है. Next is 6% of debentures at ₹96. Now see what this states that कि या तो आपको चाहिए तो आप दूसरे class of debentures ले लो and that also in the discount क्योंकि देखो 100 की face value थी. And 96 में अब वापस रिडीम पर ₹96 देना पड़ेगा. So means ₹4 का they are giving us the discount. Next is to have their holding redeem for the cash. कि अगर आपको कुछ नहीं चाहिए तो ठीक है redemption कर लो by in the cash. Directly cash से redeem कर लो. अब now let's see what has been given. Debenture holders for ₹1,71,000 accepted the proposal A. इतने होल्डर्स जो अमाउंट कर रहे थे 1,71,000 के उन्होंने फर्स्ट प्रपोजल को एक्सेप्ट किया दैट इज दिस वाला प्रपोजल 5% क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स वाला. जो नेक्स्ट डिबेंचर होल्डर्स थे 1,44,000 के दे हैव एक्सेप्टेड द प्रपोजल बी. मतलब दे नाउ दिस 1,44,000 जो भी डिबेंचर्स होल्डर्स होंगे अमाउंट के उनको अभी क्या चाहिए न्यू क्लास ऑफ डिबेंचर्स दे वॉन्टेड अ and the remaining debenture holders accepted the proposal C. अब बोलते हैं इसके अलावा जो भी बच गया उन्होंने कौन सा proposal लिया है they have taken up the proposal number C. Then, okay. So pass the necessary journal entries to record the above transaction in the books of the company. We have to prepare a journal for the same and the redemption in the cash wherever applied was made fully out of a profit. क्या बोल रहे हैं कि अगर जहां भी रिडम्पशन कैश में हुआ है वो सब कहां से लिया गया है अमाउंट इट इज कंप्लीटली टेकन आउट ऑफ द प्रॉफिट. नाउ फर्स्ट वी नीड टू सी के व्हाट ऑल आर द रिमेनिंग डिबेंचर होल्डर्स. हां ये वाला सी पॉइंट पहले ये तो देख ले. सो टोटल डिबेंचर होल्डर्स यहां पर कितने थे? इट वाज ऑफ अ वैल्यू 4 लाख. सो सी ऑफ debentures so 4 lakh ke debentures the so 4 lakh minus 1,71,000 ke लोगों ने क्या किया है दे विल बी टेकिंग द प्रेफरेंस शेयर्स एंड 1,44,000 के जो भी डिबेंचर्स होल्डर्स थे वैल्यू के दे विल बी टेकिंग द डिबेंचर्स. सो कितना पैसा बच गया फॉर द कैश? ऑब्वियसली 85,000 rupees. सो The debenture holders amounting to ₹85,000 will be redeeming this in the cash. और ये वाला जो भी है that will be done fully out of a profit. Now, let's see. सबसे पहले ये बताओ कि if I am passing this entry, सबसे पहले तो मैं cumulative preference shares की entry pass करूंगी. तो पहले हमें क्या कौन सी entry pass करनी पड़ेगी? The amount which has been payable to the redemption holders that is amount due की entry. What will be the amount due key entry? 6% debentures account debit. Premium on redemption of debentures account debit. Why? Because this has been done at a premium.
टू डिबेंचर होल्डर्स, 2 रुपए के प्रीमियम पे था ना, सो यू हैव टू फर्स्ट पास द एंट्री फॉर दिस रिडम्पशन. सो लेट्स पास द फर्स्ट एंट्री. सो लेट्स पास द फर्स्ट एंट्री, 6% डिबेंचर्स अकाउंट डेबिट. Then premium, because ये premium हमें pay करना पड़ेगा ना during the time of redemption. So whatever the premium which has been paid during the time of redemption is your capital loss. So it will be debited. So premium on redemption of debenture. To debenture holders account. Now, what was the total amount of debenture? 4 lakh rupees. Write down over here 4 lakh. उसके ऊपर कितना? 2 rupees का premium था. So देखो. This is 4 lakh is the amount. If you divide it by 100, kitna ho jayega? 4,000. Number of debentures kitne ho jayenge? 4,000. 4,000 into 2, if you do for the premium, to kitna aega amount? Obviously, 8,000 rupees. So premium amount is 8,000. The total amount which you need to pay to the debenture holders now will be 4,08,000. Don't forget to write down the narration, huh? In amount payable 1 redemption of debenture. At premium. So if it is premium, so please mention it up that it has been done at a premium. Any doubt in this entry? Just acknowledge. Fine. So we can move ahead now. Now we can move ahead for the this wala part. Cumulative preference shares wale jitne logo ko humne issue kiya, wo dekhte. Par abhi ye bhi dekho ha, class ke it has been done at the premium of 22.50. So we need to, what we need to do it up for this purpose. हमें सबसे पहले तो प्रीमियम को एडजस्ट करना पड़ेगा क्योंकि यही अमाउंट में ये जो 4 लाख का अमाउंट है उसमें इसमें से हमने 1,71,000 लिया एंड दिस 1,71,000 पे प्रीमियम भी तो है. सो फॉर दिस पर्पस फर्स्ट फॉर देयर ऑल दिस ऑप्शंस वी नीड टू डू द वर्किंग नोट एंड दिस वर्किंग नोट विल बी द पार्ट ऑफ योर क्वेश्चन. सो लेट्स स्टार्ट विद द वर्किंग नोट्स. ये भी हमारा पार्टी था वर्किंग नोट का, तो मैं ऊपर यहां पर हेडिंग दे देती हूँ वर्किंग नोट्स. आई एम लिविंग 2-3 लाइंस कि अगर कुछ कैश का हुआ तो वी कैन डू इट राइट नाउ ओवर हियर एंड देन आई एम गोइंग टू दिस ए पार्ट. ठीक है, कितना है? 5% क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस है अदर पर. So just write down over here the face value of a debenture. Which is redeemed against preference shares. कितने का है? 1,71,000 के. Correct. Now on that, they are asking to pay the premium as well. So we have to add the 2% ka premium, kyunki premium hamesha add hoga na, utna amount hame extra dena hai, obviously uske saath saath. To iske upar 2% ka premium dekho kitna aayega, 1,71,000 par 2% ka premium. Calculate and acknowledge me the this amount.
this will be amounting to rupees 3420. 3420. So what is the total now? टोटल कितना है 1440. क्लास ये जो 2% का प्रीमियम है वो कौन सा 2% का प्रीमियम हमें लगाया है? ये वाला, सी दिस वाला, बिकॉज दिस जो डिबेंचर होल्डर्स इन्होंने एक्सेप्ट किया ये फेस वैल्यू वाले ये है अमाउंट है, इसके ऊपर तो प्रीमियम भी तो ऑफर हुआ था सी ऑन द रिडम्पशन, तो हमने ये वाला जो प्रीमियम है वो एड किया है. दिस 2 rupees वाला प्रीमियम इज बीन एडेड. This 2 rupees वाला premium has been added and then we will do the calculation for this वाला premium. हाँ 2% कैसे? Because देखो 100 था और 102 है, correct? तो कितना percent हुआ ये 100 का? 100 obviously 2% हुआ, yes. तो तब जाके आपका amount आया. इसके लिए 2% हुआ. Either you even you can write down rupees 2 on each debenture. So this is what, this is a total amount due. Just write it down, total amount due. Now let's calculate first the number of debentures, preference shares which can be issued right now. So number of preference shares. देखो ये इतने प्रेफरेंस शेयर्स है, अब इतना अमाउंट ड्यू है तो ऑब्वियसली यू विल कैलकुलेट विद दिस अमाउंट. सो 174420 डिवाइडेड बाय कितना है प्रीमियम पर हुआ है 22.50 के प्रीमियम पर. दिस विल बी इक्वल टू हाउ मच 7752. एवरीवन जस्ट कैलकुलेट एंड सी वेदर यू ऑल आर गेटिंग 7752. बिकॉज नाउ टोटल इतना अमाउंट ड्यू है मुझे, उसमें से मुझे प्रीमियम भी एडजस्ट करना है, तो प्रीमियम एडजस्ट करके मैं ये देख लेती हूँ कि मेरा कितने नंबर ऑफ शेयर्स है अभी. तो 7752 आई एम गेटिंग द शेयर्स. नाउ अ वेरी लास्ट एंड द इम्पॉर्टेंट स्टेप जस्ट टू फाइंड आउट द अमाउंट विल बी, फर्स्ट यू विल बी राइटिंग डाउन द फेस वैल्यू ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स. सेवन सेवन फाइव टू करेक्ट इंटू एक शेयर कितने का था 20 rupees. सो इंटू 20 इफ यू डू हाउ मच यू विल बी गेटिंग इट अप 155040 करेक्ट. ये फेस वैल्यू है, फेस वैल्यू प्लस उसके ऊपर का प्रीमियम ऑन द इश्यू ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स. Issue preference shares. कितना है शेयर 7752 इंटू कितने का प्रीमियम है 2.50 का. सो इफ वी मल्टीप्लाई तो वी विल बी गेटिंग द अमाउंट एज वेल 19380. एट दिस टू 174420 आ रहा है ये अमाउंट. तो समझा कैसे हमने स्प्लिट किया, क्यों स्प्लिट किया, क्योंकि जर्नल एंट्री में हमें प्रीमियम भी अलग से लिखना है और फेस वैल्यू का भी तो अलग से लिखना है. तो जस्ट वी हैव दिस बाइफोकेटेड दिस अमाउंट, इसमें से इतना फेस वैल्यू है और इतने का प्रीमियम. समझ में आया? चलो सो लेट्स फर्स्ट पास द एंट्री. डिबेंचर होल्डर्स अकाउंट डेबिट. टू 5% क्यूमुलेटिव प्रेफरेंशियल बिकॉज यू आर इश्यूइंग इट अप करेक्ट. टू 5% क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स अकाउंट डेबिट, सॉरी ओनली अकाउंट नॉट डेबिट, टू सिक्योरिटी प्रीमियम. इट वॉज बीन इश्यूड एट अ प्रीमियम. And we have done the working note. So working note se we will be getting down the amount.
कितना आ रहा है, 174420 के डिबेंचर्स थे, 174420। फेस वैल्यू देखो कैलकुलेट किया कितने का आया, 155040। एंड द प्रीमियम वॉज 19,380 रुपीज। चलो इन सेवन सेवन फाइव टू शेयर्स ऑफ रुपीज 20 ईच इश्यूड एट अ प्रीमियम ऑफ रुपीज 2.50 अगेंस्ट किस, ये क्यों इश्यू किया था, ऑन द अगेंस्ट ऑफ रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर्स वर्थ रुपीज 1,71,000। नाउ लेट्स गो टू अ नेक्स्ट ऑप्शन। व्हाट वाज अ नेक्स्ट ऑप्शन, व्हाट दे आर डूइंग अभी, दे इट इज गेटिंग कन्वर्टेड इनटू द डिबेंचर्स। तो अभी इसका भी तो अमाउंट का कैलकुलेशन करना पड़ेगा, तो फर्स्ट टू स्टेप्स विल रिमेन द सेम, फर्स्ट टू स्टेप्स विल बी रिमेनिंग द सेम। वर्डिंग्स चेंज कर देंगे, फेस वैल्यू ऑफ अ डिबेंचर्स रिडीम अगेंस्ट व्हाट इज नाउ गेटिंग रिडीम, न्यू क्लास ऑफ डिबेंचर्स, सो अगेंस्ट न्यू डिबेंचर। व्हाट इज द अमाउंट, 1,44,000, इट इज ऑलरेडी बीन गिवन इन द क्वेश्चन, देखो दिया हुआ है ना, 1,44,000। नाउ उसके ऊपर पहले तो 2% का प्रीमियम, बिकॉज रिडम्पशन इज बीन डन एट अ प्रीमियम ऑफ 2 रुपीज, सी रिडम्पशन इज बीन डन एट अ प्रीमियम, तो सबसे पहले सबका प्रीमियम भी तो कैलकुलेट करना है। सो 1,44,000 का 2% कम्स टू हाउ मच, सी आई एम जस्ट डूइंग द कैलकुलेशन ओवर यर ओनली, इनटू 2% 2,880, दैट इज 2,880 रुपीज। सो टोटल विल बी 1,46,880। ओ वी इतने नंबर ऑफ डिबेंचर्स विल बी इश्यू। अभी इसमें से हमें डिस्काउंट, ये वाला जो भी हुआ है दैट इज बीन डन एट अ डिस्काउंट एज वेल, तो फर्स्ट वी नीड टू फाइंड आउट द फेस वैल्यू ऑफ डिबेंचर्स एंड देन उसके उसमें से हम डिस्काउंट को क्या लेस कर देंगे, एंड दिस इज अ टोटल अमाउंट विच इज ड्यू। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप जैसे इसमें किया सेम स्टेप्स विल गेट रिपीटेड, नंबर ऑफ डिबेंचर्स इश्यूड, पहले तो हमने ये फाइंड आउट किया कि कितने डिबेंचर्स थे, तो 1,46,880 के डिबेंचर्स थे, दिस डिबेंचर्स आर बीन इश्यूड एट अ डिस्काउंट, ओके सो डिवाइडेड बाय 96 अमाउंट मिलेगा 1,530। कितने नंबर्स डिबेंचर्स इश्यूड होंगे, 1,530। नाउ इन दिस फेस वैल्यू इज ऑल्सो देयर एंड इन दिस डिस्काउंट इज ऑल्सो देयर, तो वी नीड टू बाइफर्केट दिस अमाउंट फर्स्ट। सो फेस वैल्यू ऑफ डिबेंचर्स सो 1,530 इन 200 एंड हियर वी डोंट हैव अ प्रीमियम रादर वी हैव अ डिस्काउंट सो एंड डिस्काउंट को हम क्या करते हैं ऑब्वियसली वी सबट्रैक्ट इट अप करेक्ट सो लेस डिस्काउंट ऑन इश्यू
of debentures. ₹1530 into ₹4 का डिस्काउंट मिला था, विच विल बी अमाउंटिंग टू 6120. जस्ट चेक इट कि ये दो इसमें से अगर ये माइनस करेंगे, इट्स बेटर टू राइट इट डाउन इन द ब्रैकेट बिकॉज यू वॉन्ट टू सब्ट्रैक्ट इट अप. माइनस करने के बाद वॉट इज द अमाउंट? येस इट इज कमिंग, 1,46,880. येस इट्स कमिंग. So let's write down the journal entry. So when the debentures are issued at a discount, what will be the journal entry? Debenture holders account debit. Discount on issue of debentures. To 6% because they have given us कितने percent के debentures है 6%. See in the option B 6% is given. So to 6% of debentures. And this debentures are new debentures. देखो यहां से working note से किया था कितना है amounting to ₹1,46,880. So let's write down 1,46,880. ऊपर डिस्काउंट कितना है 6120. तो टोटल फेस वैल्यू कितनी हो गई? फेस वैल्यू इज 1,53,000. देखो हमें यही स्टेप में 1,53,000 आया था. When we have calculated the number of debentures that needs to be issued. So write down the narration. In new debentures of ₹100 issued at ₹96 each. Against the redemption of debentures worth ₹1,44,000. और ऑप्शन क्या था? दैट जो भी बैलेंस बच जाएगा दैट विल बी रिडेम्पशन, होल्डर्स विल टेक अ कैश अगेंस्ट इट. सी वाला टू हैव देयर होल्डिंग्स रिडीम फॉर द कैश. सो व्हेन यू आर डूइंग रिडीमिंग एट द कैश ऑब्वियसली कैश का अमाउंट वी हैव कैलकुलेटेड हाउ मच इट वॉज 85,000 वॉज कमिंग. फेस वैल्यू ऑफ अ डिबेंचर्स टू बी रिडीम अगेंस्ट कैश वी हैव डन इट ना. 4 लाख में से प्रेफरेंस शेयर्स के जितने भी थे उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, डिबेंचर्स जितने भी थे उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो रिमेनिंग अमाउंट विल बी हाउ मच? 85,000. नाउ इन दैट अगेन दिस 2% का जो हम जो रिडम्पशन करने वाले हैं इट विल बी डन एट अ 2%. तो वी नीड टू डू दिस 2% का प्रीमियम ऑल्सो, वी नीड टू एड इट अप. सो एड द प्रीमियम इन इट, एड 2% ऑफ प्रीमियम. लेट्स कैलकुलेट. Is amounting to ₹1,700. So 85,000 plus 1,700, 86,700. This total amount due. And paid in cash. Because this you are going to pay in the cash. So what will be the journal entry? Who are the receivers? Obviously the debenture holders. So debenture holders account debit. Pass the 4th entry. To bank account.
86,700 सिर्फ एंट्री पास करोगे। इन अमाउंट पेड ऑन रिडम्पशन इन कैश पेड remaining debentures now सबसे ऊपर हमें ये प्रीमियम एडजस्ट करते हैं हम हमेशा जब भी हम रिडम्पशन पर प्रीमियम पे करते हैं तो वी नीड टू दिस एडजस्ट दिस प्रीमियम एंड वी एडजस्ट दिस प्रीमियम फ्रॉम वेयर ऑब्वियसली सिक्योरिटी प्रीमियम से बिकॉज डिबेंचर्स में सिक्योरिटी प्रीमियम लेना अलाउड है यस करेक्ट सो राइट डाउन फिफ्थ वन सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट टू प्रीमियम ऑन रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर्स कितने का प्रीमियम था सी चेक इन द फर्स्ट एंट्री 8,000 So pass this entry with 8,000. Journal entry. Bean. Premium. On redemption of debenture. Adjusted. लास्ट एंट्री क्या होती है सब जब सारा रिडम्पशन कंप्लीट हो जाता है व्हाट वी डू ऑब्वियसली हम सारा कुछ कहां पर रिजर्व में ट्रांसफर करते हैं ऑलवेज रिमेम्बर हाँ टू पास द अमाउंट इक्वल टू द फेस वैल्यू ऑफ डिबेंचर्स विच विल बी रिडीम्ड इन द कैश टू द जनरल रिजर्व बिकॉज दिस वॉज कंप्लीटली आउट ऑफ द प्रॉफिट सिंस इट वॉज कंप्लीटली आउट ऑफ द प्रॉफिट तो हम जो भी कैश में रिडीम कर रहे हैं ना हमें उतना अमाउंट जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करना पड़ेगा ना तभी जाके हम कैश में दे पाएंगे क्योंकि ये तो क्या दूसरे क्लास ऑफ शेयर्स में या तो डिबेंचर्स में एडजस्ट हो गया बट जो कैश में पे करना है उसका क्या दैट यू हैव टू टेक इट आउट फ्रॉम द प्रॉफिट ओनली इट विल बी कंप्लीटली टेकन आउट फ्रॉम द प्रॉफिट सो दैट इज वाई वेन एवर दिस रिडम्पशन इज बीन डन एट द कैश तो इक्वल अमाउंट जो भी फेस वैल्यू आप रिडीम कर रहे हो इन द कैश उसका अमाउंट फेस वैल्यू का दैट नीड्स टू बी ट्रांसफर इन द जनरल रिजर्व So what was the face value? कितने का face value था? See this. See में 85,000 का. So this you have to pass the journal entry of 85,000. So let's pass the entry and it is completely taken out of the profit. So profit and loss account debit. To general reserve account. ऐसे जब भी रिडम्पशन होगा इन द कैश सो जो भी फेस वैल्यू होगा डिबेंचर्स का वो हमें ट्रांसफर करना पड़ेगा उसमें प्रीमियम तो हम एडजस्ट कर ले रहे तो अब इसका इसके लिए सिर्फ फेस वैल्यू ट्रांसफर करेंगे अमाउंट इक्वल टू फेस वैल्यू ऑफ डिबेंचर्स redeemed in cash with this we are done with our sum
So just see whole of the sum. What was important class in this sum? The working notes are quite important. In this sum, the working notes are quite important. And take care of the working notes. पहले हमने फर्स्ट ऑप्शन से गए, पहले तो हमने रिडम्पशन की एंट्री पास की सिंस इट वाज बीन डन एट अ प्रीमियम. देन नेक्स्ट जो हमें फर्स्ट ऑप्शन मिला था वो फर्स्ट ऑप्शन की एंट्री भी पास्ड. देन सेकंड ऑप्शन की जो एंट्री थी वो पास की विद अलोंग विद अ वर्किंग नोट सिंस द प्रीमियम वाज गिवन ऑन ऑन द शेयर्स. ठीक है, तो सबसे पहले सब में प्रीमियम ऐड किया. देन वी हैव फाइंड आउट कि कितने नंबर ऑफ अगर प्रेफरेंस शेयर्स थे तो कितने इश्यू हुए, डिबेंचर्स थे तो कितना इश्यू हुआ था. एंड अकॉर्डिंगली फिर हमने उसमें से फाइंड आउट किया कि फेस वैल्यू कितना है और उसमें अगर प्रीमियम पर इश्यू हुआ है तो प्रीमियम कितना था और अगर डिस्काउंट पर इश्यू हुआ तो डिस्काउंट कितना था. देन वी हैव फाइंड आउट द रिमेनिंग कैश बैलेंस, उसमें प्रीमियम ऐड करके देखा. देन सिक्योरिटी प्रीमियम से हमने फर्स्ट वाली एंट्री का जो प्रीमियम था वो एडजस्ट किया. एंड लास्ट में वी हैव फाइंड ट्रांसफर द अमाउंट इन टू द जनरल रिजर्व. दैट ऑल्सो जो हमने कैश में रिडम किया है वो ही हियर इट विल बी. Just make the changes over here. Any doubt? Anyone facing any of the doubts?